हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज आपको इस शॉर्ट वीडियो में दिखाऊंगा बजाज EN160 डुअल चैनल ABS का जो इंजन साउंड है वो बहुत ही अच्छा है। मुझे बहुत अच्छा लगा। इस शॉर्ट वीडियो में आपको इंजन साउंड सुनाऊंगा। देखिए ये इसका साउंड कितना प्यारा साउंड है। इसका बहुत प्यारा साउंड है। स्टेटर देख के आपको दिखाऊंगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा लाइक और कमेंट में ज़रूर बताओ कि वीडियो कैसा लगा। फिर मिलूंगा नया वीडियो के साथ। आज के लिए इतना ही। बाय बाय।